लोग आए इनके मोटर्स में, अभी इनके प्रोडक्ट देखते हैं और इनका प्राइसिंग वगैरह हम लोग पूछेंगे आज। I'ma break your neck. Yeah, it's your boy Shits. Let's go. 2 a.m. sipping on some Hennessy, cruising down Rodeo on my 2C. Spent a couple racks on some dope shit. I got them boys lit and that's just what it is. एनके मोटर्स के ओनर है सर, आपका नाम? मेरा नाम रुपेश चतुर्वेदी हाँ है। हाँ सर, आपके पास कौन से प्रोडक्ट है? सर हमारे पास ना हमारा खुद का अपना ब्रांड है हाँ। एनके ई-बाइक। हाँ इलेक्ट्रिक गाड़ियों में हम लोग डील करते हैं। हाँ। हाई स्पीड, लो स्पीड दोनों टाइप की गाड़ियाँ मिलती हैं आपको। हाँ। आरटीओ रजिस्ट्रेशन वाली भी गाड़ी है, मोटर बाइक भी है, सारी चीज़ें मिल जाती हैं आपको। अपने पास वगैरह मतलब कौन सा आपके पास ज़्यादा सेल वाला कौन सा बाइक है? सर आज की डेट में जो चल रहा है हाँ। नंबर प्लेट वाला जो गाड़ी होते हैं, आरटीओ रजिस्ट्रेशन वाला हाई हाँ। स्पीड वाला गाड़ी, हाँ। उसका सेल काफ़ी अच्छा आता है हम लोगों के पास। जिसका मॉडल होते हैं ये वाला अपना मॉडल है। हाँ। उस बाइंडिंग हाँ, और ये एड्रेस किधर पड़ता है अपना? ये तुलिंगी रोड पे आता है नारायणपुरा में। हाँ। स्टेशन से हार्डली 5 मिनट्स वॉकेबल डिस्टेंस है। हाँ, एनके मोटर्स के नाम से। और लैंडमार्क क्या इधर का आता है मतलब? लैंडमार्क में आप विनायक हाँ। डेंटल हॉस्पिटल हाँ। घूम सकते हैं, या दामोदर हॉल है। दामोदर हॉल से थोड़ा सा 2 मिनट 3 मिनट पहले ही पड़ जाता है ये। फिर गाड़ी में आपके मतलब जो बोल रहे हो आप, ज़्यादा सेल्स वाला है आपके पास बाइक, ई बाइक में, उसमें फीचर्स क्या आते हैं? सर फीचर्स उसमें आप देखेंगे तो नॉर्मली हमारा जो है उसमें स्पीड है। हाँ। स्पीड जो होती है 80 प्लस का स्पीड जाती है। बैटरी जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो 72 वोल्ट 32 AH का बैटरी है, जिसमें आपको हाईवे के ऊपर कम से कम एक तो 100 से 120 किलोमीटर तक का माइलेज मिलता है। एन सिटी में 80 to 100 किलोमीटर तक का माइलेज आ जाता है उसका। और अपने में उसमें एक्सेसरीज वगैरह क्या होता है बाइक में? एक्सेसरीज में सर हम अभी कस्टमर को साइड कार्ड देते हैं, सीट कवर लगा करके देते हैं, पार्किंग कवर देते हैं उनको, हेलमेट देते हैं, एंड एक हम लोग यहाँ पे वैल्यू एडेड सर्विस जिसको बोल सकते हैं सर्विस है एक्स्ट्रा, वो प्रोवाइड करते हैं कंपनी की तरफ से, कॉम्प्लीमेंट्री है वो। साल का 5 सर्विस आता है उसमें। सपोज कि आप कहीं पे भी जाते हैं गाड़ी लेकर के और बीच में आपको हाँ। गाड़ी का कोई प्रॉब्लम आ हाँ। गया है, हाँ तो आपको टोल फ्री नंबर पे आप कॉल करेंगे, हाँ। तो हमारा बंदा वहाँ जाकर के आपको हेल्प करेगा। सर, अगर कोई कस्टमर लोन पे लेना चाहता है ये बाइक, तो कैसा रहेगा फिर लोन का? गाड़ी पर कम से कम 90% तक फाइनेंस हो जाता है, हाँ, बट सब्जेक्ट टू उनका सिविल्स के ऊपर रहता है। जिनका सिविल स्कोर अच्छा है तो 100% फंडिंग भी हो सकती है उसमें। 100% फंडिंग हो जाता है। हाँ जी, यदि उनका सिविल अच्छा है, हाँ। एलिजिबिलिटी आनी तो 100% तक फाइनेंस है, नहीं तो 90% से हो ही जाता है। अपने पास अभी गाड़ी है क्या अवेलेबल टेस्ट ड्राइव वगैरह के लिए? हाँ सर, है ना अवेलेबल अपने पास। हाँ आइए मैं आपको दिखा देता हूँ गाड़ी हाँ, के दिखा दो ना। गाड़ी के फंक्शन भी बता देता हूँ। हाँ इसी गाड़ी है, हाँ। बैटरी मॉडल है। हाँ इसमें जो बैटरी दिया हुआ है 72 वोल्ट 32 AH का दिया हुआ है। हाँ इसके जो व्हील दिया हुआ है ये 12 इंची ट्यूबलेस टायर दिया हुआ है, हाँ जिसमें आगे डिस्क ब्रेक दिया हुआ है, हाँ। एंड बैक साइड में ड्रम ब्रेक है इसका। बैक साइड में ड्रम ब्रेक आता है। बैक साइड में ड्रम ब्रेक है। हाँ इसके फंक्शन में आपको दिखा देता हूँ। हाँ इसमें ये स्पीड भी दिया हुआ है, हाँ। इको मतलब फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। हाँ। फर्स्ट गियर करते हैं तो अपने को जो गाड़ी का स्पीड जाता है अराउंड 50 किलोमीटर तक जाता है।
सेकंड में 60 तक भागती है, एंड थर्ड में टॉप स्पीड में 80 प्लस जाती है गाड़ी। प्लस ये इसमें रिवर्स गियर सिस्टम दिया हुआ है, जिसको प्रेस करके यदि हम एक्सीलेटर देते हैं तो गाड़ी हमारा बैक साइड जाना चालू कर देता है। इंडिकेटर स्विच दिया हुआ है, पार्किंग की दिया हुआ है, क्रूज कंट्रोल की दिया हुआ है। इसका बेनिफिट ये है कि सपोज कहीं हम हाईवे पे खड़े हुए हैं, कहीं दूर खड़े हुए हैं और गाड़ी में कोई छोटा मोटा प्रॉब्लम आ गया है एंड इसके अंदर बैटरी है, तो अपन ये वाला बटन को प्रेस करके एटलीस्ट 8 to 10 किलोमीटर रनिंग कर सकते हैं। साइड स्टैंड सेंसर दिया हुआ है, साइड्स भी आता है क्या? यस। तो इसमें क्या है कि जैसे साइड स्टैंड लगा रहेगा तो गाड़ी आपकी आगे मूव नहीं करेगी। तो साइड स्टैंड सेंसर दिया हुआ है। लोडिंग कैपेसिटी इसका 250 kg का लोडिंग कैपेसिटी दिया हुआ है, ये अप टू 250 kg तक का वेट लेकर के जा सकते हैं इसके ऊपर। और इसका मतलब ऑन रोड प्राइस क्या रहेगा इसका? सर ये ऑन रोड प्राइस आपको नियर अबाउट 98,500 से स्टार्ट हो जाता है। हाँ। तो डिपेंड है, मॉडल के ऊपर डिपेंड रहता है कि अपना कितने का चाहिए हो, बहुत सा चाहिए। LED हेडलाइट से सेटअप आता है ना इसके साथ? हाँ, ये पूरा LED। सर ये भी इसमें LED हेडलाइट दिया हुआ है, हाँ। इसका सिस्टम दिया हुआ है। हाँ प्लस ये जो इसका है टायर, हाँ, हाँ, 12 इंची टायर है। हाँ। इसमें 3000 वाट का मोटर दिया हुआ है, BNDC हब मोटर है। हब मोटर है, हाँ ओके। जी, जो कि IP67 से अप्रूव्ड है वो, हाँ। वाटरप्रूफ मोटर है पूरा। हाँ। यदि पानी वगैरह में जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है उसका। ओके। तो टोटल वाटरप्रूफ उसको बोल सकते हैं गाड़ी को। और ये अपना गाड़ी मतलब कैसे कितना रेंज निकाल लेता है तो एक चार्ज? सर एक चार्ज करेंगे तो ये हाईवे पे 100 to 120 किलोमीटर तक जाता है, एंड सिटी में ये 80 to 100 किलोमीटर तक जाता है। और टॉप स्पीड क्या रहेगा इसका? टॉप स्पीड सर इसका जाता है 80 प्लस सर। 80 प्लस जाता है। यस। मैंने वो गाड़ी तो देख लिया, लेकिन इसका पेट्रोल गाड़ी से अपन कैलकुलेट करेंगे अगर तो कैसा हिसाब मतलब रहता है इसका? सर इसमें तो बैटरी डाला हुआ है 72 और 32 years का बैटरी डाला हुआ है। तो क्या बेनिफिट्स मिलेंगे इसका बाइक में? इसमें देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि गाड़ी है कम से कम 100 किलोमीटर का आपको माइलेज दे रही है, रनिंग दे रही है इसमें। आप वही पेट्रोल गाड़ी यूज़ करते हैं तो आपको 100 किलोमीटर चलने के लिए कम से कम 2 लीटर पेट्रोल यूज़ करना पड़ेगा। 2 लीटर पेट्रोल का कॉस्ट आज की डेट में हो जाता है 250 रुपया। हाँ। और हमारा जो गाड़ी है इसको चार्ज करने में आपको हार्डली 1.5 से 2 यूनिट लाइट जाती है, जिसकी कॉस्ट होती है हार्डली 15 से 20 रुपया। तो अपना जो माइलेज पड़ता है वो 10 से 15 पैसा पर किलोमीटर के हिसाब से पड़ता है। तो उस हिसाब से यदि आप देखे जाए तो आपने जैसे कि 250 रुपया रोज का पेट्रोल यूज़ कर रहे हैं, तो 250 इंटू मैं 30 करता हूँ तो एक महीने में आपने 7,500 रुपये का पेट्रोल यूज़ किया हुआ है। यही चीज़ मैं यदि 1 साल का बोलूँगा तो आपका 1 साल में वैल्यू हो जाती है 90,000 रुपीज़। इंटू 3 करता हूँ मैं इसको, 3 साल में यानी आपने 2,70,000 का पेट्रोल यूज़ करेंगे एवरीडे का। और इसमें 3 साल में आपको मोटर का जो वारंटी है वो 3 इयर्स का, बैटरी का 3 इयर्स का मिल रहा है, कंट्रोलर का 1 साल का है, कन्वर्टर का 1 साल का है, चार्जर का 1 साल का वारंटी है। तो इट मीन जो वारंटी पीरियड है उसी में आप खाली गाड़ी चलाते तो आपको वो एकदम कॉस्ट फ्री हो। अगर इसका एक्सीडेंट वगैरह कुछ होता है और कुछ सब कस्टमर के लिए कुछ और रहेगा तो किधर आ सकते हैं मतलब सर्विस सेंटर? एक्चुअली उसके लिए हम लोग कस्टमर को एक सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो 1 साल में हम लोग उसको 5 सर्विस एब्सोल्युटली फ्री देते हैं। सपोज वो कहीं हाईवे पर है और उसकी गाड़ी का कहीं एक्सीडेंट हो गया है या कुछ प्रॉब्लम हो गया है या कुछ टायर पंचर वगैरह हो गया, कुछ भी प्रॉब्लम हुआ है तो वो एक टोल फ्री नंबर के ऊपर फ़ोन करेंगे, हमारा जो बंदा है वो वहाँ जाएगा, आपको सर्विस देगा। यदि सर्विस नहीं होगा तो आपकी गाड़ी को टो करके हम लोग यहाँ पर मंगवा लेंगे, वो आपको टोटली फ्री रहता है। इस टाइप की हम लोग आपको 5 सर्विस प्रोवाइड करते हैं सर। अगर एक्सीडेंट वगैरह भी होता है तो अपना जो रहेगा वो? एक्सीडेंट वगैरह भी होता है तो उसके लिए भी है, एम्बुलेंस सर्विस भी मिल जाएगी और भी बहुत सी फैसिलिटीज़ हम लोग एडिशनल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाते हैं कस्टमर्स के लिए, जिससे उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। और अपने पास जो गाड़ी है अगर समझो कुछ होता है, अगर पार्ट्स अपने पास अवेलेबल हो जाते हैं फटाक से मतलब? सर ऑन द स्पॉट अपने पास में मोस्टली पार्ट्स अवेलेबल रहते हैं। हाँ। यदि पार्ट्स नहीं भी रहता है तो हाँ। हम लोग उनको अरेंज करके सेम डे सेम टाइम पर कस्टमर को सर्विस पहले प्रोवाइड करवाते हैं। उसके अलावा अपने पास अगर लो स्पीड में कोई बाइक चाहिए रहेगा ई बाइक में तो अपने पास अवेलेबल है क्या? हाँ जी सर, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि मेरे पास में दोनों टाइप की गाड़ियाँ हैं। लो स्पीड गाड़ी भी है जिसके लिए अपने को लाइसेंस वगैरह कुछ भी नहीं लगता है, उसकी स्टार्टिंग रेंज अपना 60,000 से चालू भी हो जाती है। लो स्पीड में मोपेड मिल जाएगी, हाई स्पीड में मोपेड है, एंड यदि उससे भी अपर बैलेंस उसमें जाते हैं तो ये बाइक है हम लोगों का, ये वाला।